आज जब अमित शाह जी लोकसभा में सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल पेश कर रहे थे, उस वक्त जैसे ही उन्होंने बिल पर बोलना शुरू किया तो विपक्ष में बैठे सांसद कुछ ऐसी बात बोल बैठे कि वो सेल्फ ट्रोलिंग हो गई और वो खुद की बेइज्जती करवा बैठे। दरअसल में जैसे ही अमित शाह जी ने कहा कि मैं जो ये प्रस्ताव लेकर आया हूँ वो हमारे 3 पड़ोसी देश यानी कि जिनसे हमारी सीमा मिलती है, बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की माइनॉरिटीज़ के संबंध में लेकर आया हूँ। जिसके बाद विपक्ष में बैठे सांसद अफ़गानिस्तान पर शोर मचाने लगे और कहने लगे कि अफ़गानिस्तान का इंडिया से बॉर्डर कहीं नहीं मिलता, अफ़गानिस्तान भारत का पड़ोसी नहीं है। जिसके बाद अमित शाह ने अपने ही तरीके से उनको ट्रोल करते हुए कहा, मान्यवर, ऐसा लगता है कि यह पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को भारत का हिस्सा नहीं मानते। जिसके बाद विपक्ष के सांसदों को समझ नहीं आया कि इस पर क्या बोले और उनकी समझ में आ चुका था कि वो सेल्फ ट्रोलिंग कर चुके हैं। दरअसल में पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और अफ़गानिस्तान की सीमाएं मिलती हैं और क्योंकि भारत पूरा का पूरा कश्मीर है हमारा है, हमेशा से ये बात कहता आया है और मानता भी है हर एक भारतवासी कि पूरा कश्मीर हमारा है। तो इस तरह से कश्मीर से हमारा बॉर्डर यकीनन मिलता है और अमित शाह भी बिल्कुल उसी बात को कह रहे थे। जाहिर सी बात है, जब सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल आएगा तो अफ़गानिस्तान से आए हुए सिख और हिंदू जिन्होंने 90 के दशक में वहाँ से तालिबान से डर के भारत में शरण ली है, उनको नागरिकता मिल जाएगी। जाहिर सी बात है, अफ़गानिस्तान में काफ़ी ज़्यादा प्राचीन गुरुद्वारे और प्राचीन मंदिर हैं, लेकिन वहाँ पर उनमें पूजा करने वाले, उनमें अरदास करने के लिए सिख और हिंदू नहीं हैं। पाकिस्तान में भी पेशावर के एरिया में यही हाल है। अगर पाकिस्तान में हिंदू थोड़ा बहुत कहीं पर रहने लायक एरिया समझता है तो वो सिंध के कुछ इलाके हैं, बाकी पूरे पाकिस्तान में कहीं भी माइनॉरिटी हो उसको दोयम दर्जे का समझा जाता है। अगर हम एक दो इलाकों को छोड़ दें पाकिस्तान के, उसमें पाकिस्तान का एक तो उमरकोट है जहाँ पर सोडा क्लैन का किला है, इसके अलावा कराची, इनके अलावा कहीं भी पाकिस्तान का हिंदू खुद को सुरक्षित महसूस नहीं करता। और जो लोग हिंदुस्तान में शरण मांग रहे हैं इतने सालों से, ये उनके लिए वरदान साबित होगा। और बांग्लादेश में भी यही हाल है। 1971 में जहाँ बांग्लादेश में 22% हिंदू थे, बांग्लादेश में इतने एंटी हिंदू विरोधी दंगे हुए हैं कि सिर्फ 8% हिंदू रह गए हैं। और ऐसी उम्मीद है कि अगले 10 सालों में बांग्लादेश में सिर्फ 5% हिंदू होंगे। तो उनके लिए ये बिल है और अमित शाह इस पर अड़े हुए हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं राहुल चौधरी, फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। आगे भी इसी तरह की देश, दुनिया, बॉलीवुड और मनोरंजन की तमाम खबरों के लिए बने रहिए मेरे साथ। जय माता दी।